हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कीजिए और सारे अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन पे हिट कीजिए। हेलो एवरीवन, आज हम बनाने वाले हैं हैदराबादी चिकन हलीम। हैदराबादी चिकन हलीम एक बहुत ही फेमस डिश है जिसकी रेसिपी मैं आज आपको बताने वाली हूँ। इसके लिए हमें क्या क्या चाहिए होगा, चलिए हम देखते हैं। इसके लिए हमें चाहिए होगा गोश्त, चिकन, और मैंने क्विकर के ओट्स यूज़ किए हैं, मैं इसमें ओट्स यूज़ करूँगी। प्याज, मूंग दाल, माश दाल, तुअर दाल थोड़ी थोड़ी सी लेना है हमें, और मिंट और कोरिएंडर लीव्स। अब हम इसका प्रोसीजर स्टार्ट करते हैं। मैंने कुकर लिया है, अब हम इसमें चिकन डाल लेंगे। अब हम इसमें हरी मिर्च डालेंगे। अब हम इसमें सारे दाल जो मैंने बताए थे अच्छे से वॉश करके डाल लिया है। और थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट, नमक, और थोड़ा सा पानी। हमें इसे सीटी पे लगाना है, इसीलिए थोड़ा सा पानी डालते हैं। हमें चिकन और दाल गलने के लिए हमें 4 से 5 सीटी लगाना होगा। अब हम इसे रख देते हैं। मैंने कुकर चढ़ा दिया है गैस पर। अब हम इसे 5 से 6 सीटी होने के लिए छोड़ देते हैं। अब मैंने एक बाउल लिया है और अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। और अब हम इसमें ओट्स डाल देंगे। हम इस पानी में ओट्स डाल के गलने के लिए रखेंगे। मैंने पानी में ओट्स डाल दिए हैं। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करके गैस पर गलने के लिए रख देते हैं। मैंने इसे गैस पे चढ़ा दिया है। अब हम इसे लिड ढक कर गलने के लिए रख देंगे। ये देखिए, ओट्स पकना शुरू हो गए हैं। हमें इसे अच्छे से गलाना है। इसे हमें बीच बीच में स्टिर करते रहना होगा क्योंकि ओट्स नीचे चिपकने का चांस होता है। ओट्स गल गए हैं, मैंने चेक कर लिया है। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। शाजीरा, नमक, मिंट और कोरिएंडर लीव्स। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसमें काली मिर्ची ऐड करेंगे और फिर इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ओट्स गल गए हैं अच्छे से। अब हम इसका गैस ऑफ कर देते हैं और दूसरा प्रोसीजर स्टार्ट करते हैं। मैंने ये चिकन और दाल जो गलने के लिए रखा था वो निकाल लिया है। अब हम इसे ओट्स के साथ मिक्स करेंगे।
सारा गोश्त और दाल हम इस ओट्स पे मिक्स कर लेते हैं। मैंने जो चिकन लिया था वो चिकन हम बोनलेस भी ले सकते हैं और बोन्स के साथ भी ले सकते हैं। अगर बोन्स का चिकन लिया है तो हमें सारे बोन्स अच्छे से निकाल लेने होंगे। निकाल कर हमें इसमें डालना होगा। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसे पोटैटो मैशर की मदद से अच्छे से मैश कर लेते हैं। मैंने गोश्त और ओट्स को मिलाया था, इसे मैश कर लिया था, करने के लिए बताया था, तो मैंने इसे मैश कर लिया है। मैंने इसे मैशर से मैश किया है, पोटैटो मैशर से। आप इसे ग्राइंडर में भी ग्राइंड कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि वो अच्छे से मैश हो जाए, अच्छे से हो जाए, तो आप इसे ग्राइंडर में भी मैश कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि इसमें छोटे छोटे से चिकन के लेयर्स ना रहे, जैसे मेरे इस हलीम में है, मैंने इसमें थोड़े छोटे छोटे से लेयर्स जैसे रखे हैं। अगर आप चाहते हैं कि वैसे ना हो तो आप जो मैंने गोश्त और दाल इसमें डाली थी उससे अलग से मैश कर ले, फिर इसमें मिक्स करके फिर इसे अलग से मैश कर ले ओट्स को। तो उससे क्या होगा, वो जो गोश्त है, जो अपना चिकन है, वो अच्छे से पूरी तरीके से सॉफ्ट हो जाएंगे और अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। ऐसे लेयर्स नहीं बचेंगे। मुझे इसमें थोड़े थोड़े से लेयर्स चाहिए थे, इसीलिए मैंने दोनों को साथ में डाल के मैश किया। आप जैसे चाहे वैसे कर सकते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं। मैंने एक कढ़ाई ली है और उसे मैंने गैस पे रख दिया है। उसमें मैंने ऑयल डाला है। अब हमें ऑयल गर्म होने के बाद उसमें ऑनियन यानी प्याज को फ्राई करना है। तेल गरम हो गया है। अब हम इसमें ये प्याज डाल देते हैं और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। ये देखिए, हमें प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना था। अब ये गोल्डन ब्राउन हो गई हैं। अब हम जल्दी से गैस को ऑफ करते हैं और ये प्याज को निकाल लेते हैं। ये देखिए, हमने प्याज अच्छे से फ्राई कर लिया है। अब हमारा लास्ट स्टेप बाकी है, वो हम कंप्लीट। मैंने कढ़ाई में थोड़ा तेल ले लिया है। अब हम उसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अदरक लहसुन का पेस्ट थोड़ा थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब हम इसमें मिर्ची ऐड करेंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स करते हुए हमें इसमें पानी ऐड करना है। अब हम जो हलीम में जो शेरवा बनता है ना, ये वही शेरवा है जो हम इसमें डालेंगे। इसे ऐसे ही कुक करेंगे जब तक पानी अच्छे से पक जाए। अब ये अच्छे से पक रहा है। हम गैस ऑफ कर देते हैं।
और अब हमारे हैदराबादी चिकन हलीम के सारे प्रोसेस ख़त्म हो गए हैं। अब हम इसे सर्व करते हैं। ये देखिए, हमारी हैदराबादी चिकन हलीम रेडी है। सर्व करने के लिए बहुत ही टेस्टी लग रही हैं और बहुत ही टेस्टी लग रही हैं। ज़रूर ट्राई कीजिए। बाय बाय।